बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। इस नेक दुआ के साथ आज हम बनाएंगे चिकन छोले की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी। चिकन छोले आपने बनाए होंगे और बहुत सारी रेसिपी देखी भी होंगी। इस रेसिपी की एक ख़ास बात कि कम बजट कम मसालों के साथ तैयार होगी, इंतहाई आसान तरीके से। रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल वॉच करें ताकि एक न्यू रेसिपी आप तक पहुंच सके। इसकी तैयारी के लिए हमने लिए जी 1.5 पाव 375 ग्राम सफ़ेद वाले छोटे चने। रात को तेज़ गर्म पानी में 2 चम्मच भर के मीठा सोडा और आधा चम्मच जर्दे वाले कलर में भिगो के रख दिए थे। रात भर भिगोने के बाद अब इन चनों को बहुत ही हल्के हाथ से धो लेंगे। चनों को बहुत ज़्यादा मसल मसल के नहीं धोना, तो आप देख सकते हो कि इंतहाई खूबसूरत कलर के साथ ये चने काफ़ी हद तक फूल चुके हैं। अब आ जाते हैं जी स्पेशल तैयारी की जानिब। तो इसकी तैयारी के लिए हमारे पास कुकर का होना लाजमी है। रेगुलर बर्तन भी ले सकते हैं। 1 कप भर के लेंगे कुकिंग ऑयल और इसी में हम शामिल कर देंगे लहसुन का पेस्ट। एक बड़ी गट्ठी लहसुन के लिए पेस्ट तैयार होने के बाद थोड़ा सा पानी शामिल कर दिए। इस पेस्ट को हमने डाल दिए ऑयल में। साथ ही हम इसमें डाल देंगे कुछ पिसे हुए मसाले, जिसमें हम लेंगे हस्बे ज़रूरत लाल मिर्चों का पाउडर और हस्बे ज़रूरत लेंगे नमक। अब इन मसालों को हमने थोड़ी देर के लिए ऑयल में फ्राई कर लेना है, ताकि सालन का जो कलर है वो निखर के आए। लाल मिर्च फ्राई होने के बाद अब इसी मसाले में डाल देंगे चिकन के रेशे। थोड़ा सा चिकन लिए, 1 कप पानी में अच्छे तरीके से सॉफ्ट कर लिए और पानी को खुश्क कर लिए। अब इसी मसाले में डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। 2 बड़े से लाल वाले टमाटर लिए, छिलका रिमूव करना लाजमी है। अब टमाटर के पेस्ट को हमने इतनी देर तक पकने देना है कि टमाटर का पानी मुकम्मल तौर पे खुश्क हो जाए और जितना भी रोगन है वो ऊपर आ जाए। थोड़ी देर पकने के बाद ये मसाला बहुत ही खुशबूदार और शानदार किस्म का तैयार हो चुका है। जब इस तरीके का मसाला तैयार होगा, तो इसी मसाले में हम डाल देंगे चने, जिन्हें हमने रात भर के लिए भिगो के रख दिया था। सबसे पहले तो आप इन चनों का कलर चेक कर लें। यकीन माने बहुत ही खूबसूरत कलर के साथ ये चने हमने मसाले में शामिल कर दिए। इसी के साथ ही हम इसमें पानी का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें चने जो हैं बहुत ही अच्छे तरीके से गल जाएं। 2 गिलास भर के पानी लेंगे। पानी का ज़्यादा इस्तेमाल भी कर सकते हैं। चम्मच का इस्तेमाल करेंगे और अच्छे तरीके से तमाम मसालों को पानी में मिक्स कर देंगे। साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे लेमन जूस। 3 से 4 चम्मच भर के लेमन जूस लेंगे। इससे इसका जायका जो है वो डबल हो जाएगा। अब लगा देंगे जी ढक्कन और ठीक एक विसल आने के बाद 40 मिनट के लिए दम वाली आंच पे पकने देंगे। 40 मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। चूल्हे को ऑफ कर दिए। देखने में बहुत ही खूबसूरत कलर और खुशबू के साथ ये चिकन छोले मुकम्मल तौर पे तैयार हो चुके हैं। बारीक कटी हुई हरी मिर्च, पिसी हुई काली मिर्च और गरम मसाले का लाजमी इस्तेमाल होगा। अभी आपको चेक करा देते हैं जी इसकी फाइनल लुक। जायके में जिसका कोई जवाब नहीं। बहुत ही आसान एक अलग सी रेसिपी। मेरे बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि आप लोगों का प्यार ही हमारी सपोर्ट है। इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।